सत श्री अकाल, तुसीं देख रहे हो फास्टवे अमृतसर खबरनामा। मैं देविका जैन ते हुण सब तो पहला एक नज़र अज दे बुलेटिन दीआं मुख खबरां वल। उप मुख्यमंत्री अते विधानसभा हलका अमृतसर केंद्रीय तो कांग्रेस उम्मीदवार ओम प्रकाश सोनी ने कीती चोन मीटिंग। विधानसभा हलका अमृतसर दखणी विखे कई लोग साबका मंत्री अते विधायक बिक्रम सिंह मजीठिया की मौजूदगी विच श्रोमणी अकाली दल बादल विच होए शामिल। जिला प्रशासन वालों कढ़िया गया फ्लैग मार्च। अते उन खबरां विस्तार नाल। उप मुख्यमंत्री अते विधानसभा हलका अमृतसर केंद्रीय तो कांग्रेस के उम्मीदवार ओम प्रकाश सोनी ने हलके की वार्ड नंबर 48 विखे चोन सभा नूं संबोधन करदिया लोगों नूं कांग्रेस दीआं नीतियां तो जागरूक कीता अते चोणां विच उन्हां नूं वोट देने की अपील की। वार्ड के लोगों ने श्री सोनी नूं सन्मानित किया। इस मौके पर कौंसलर विकास सोनी, इकबाल सिंह शहरी, चेयरमैन जुगल किशोर शर्मा समेत कई लोग मौजूद सन। सेवा करते आ रहे ने, इलेक्शन सिर्फ दो गल्लां दा ख्याल करना पैंदा। साडियां वोटां नाल पंजाब दी सरकार बननी है। सारे ने अपने कैंडीडेट अपनी वोटा पा के चुन के भेजे ने। सो फैसला तुसी करना कि केड़े कैंडीडेट नूं केड़ी पार्टी नूं असी वोटा पा के पंजाब की असेंबली च भेजना है। भाओ, मैं अज का नहीं 32 साल तो पानी है जी, है शहर की सेवा कर रहा है। सो तुसी पानी है जी, है मेरे कम्मां बारे 32 साल तो मैनूं जानदे हो। जो कुछ डेवलपमेंट हुई है, जो तुसी व्यापारियों ने कहा वो मैं जरूर किया, जो इलाके वाले ने कहा वो मैं जरूर किया। विधानसभा हलका अमृतसर दखणी दे पिंड दबुरजी विखे श्रोमणी अकाली दल बादल अते बहुजन समाज पार्टी दे सांझे उम्मीदवार तलबीर सिंह गिल दे हक विच साबका मंत्री अते विधायक बिक्रम सिंह मजीठिया ने चोन प्रचार कीता। इस मौके ते सुरेंद्र सिंह शाह अपने साथियों समेत श्रोमणी अकाली दल विच शामिल हो गए। सरदार मजीठिया ने अकाली दल विच शामिल होए साथियों का स्वागत किया। इस मौके बिक्रम सिंह मजीठिया ने आख्या कि विकास ही श्रोमणी अकाली दल का मुख मुद्दा है। ਦੋਵੇਂ ਹਲਕਿਆਂ 'ਚ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ, ਜਿੱਥੇ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਨਗਰੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਇੰਨੀ ਮਾੜੇ ਹਾਲਾਤ ਹੋਣ, ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਸਾਰੇ ਵੀਰਾਂ ਨੇ, ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇੱਕ ਤਰਫਾ ਜਿੱਤ ਦੁਬਰਜੀ ਤੋਂ ਇਹ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਕਰਾਉਣਗੇ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ, ਵੱਡੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ, ਮੇਰੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ, ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ, ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ, ਅਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿਵਾਉਂਦਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਮਰੱਥ ਅਤੇ ਸਮਰੱਥਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕਰਾ ਸਕੀਏ। ਚਲੋ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਰਕੇ ਜਾਣ ਠੋਕੋ ਤਾਲੀ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਉਹ ਐਲਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਦਿਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੌਰਾ ਜਿਹਨੂੰ ਪੈਣਾ ਉਹਦਾ ਵੀ ਕਿਸੇ ਹਸਪਤਾਲ ਨਾਲ ਟਾਈ ਅਪ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਜੇ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਇਹਨੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਅਪਸ਼ਬਦ ਬੋਲਤਾ ਉਹਦਾ ਵੀ ਪ੍ਰਬੰਧ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਸ ਲਈ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਫੈਸਲਾ ਭਾਵੇਂ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦਾ, ਮਗਰ ਉਹਦੇ ਖੜਕਾ ਦੜਕਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁੜ ਕੇ ਹੋਣਾ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਸਿੱਟੇ ਹੋਣੇ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕਾਂਗਰਸ ਵੀ ਸਾਡੇ ਇੰਨਾ ਗੰਦ ਪੈ ਗਿਆ, ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ ਸਾਡਾ। 5 ਸਾਲ ਹੋਣ ਉਹਨਾਂ ਕਾਂਗਰਸ 'ਚ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੀ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਐਂ ਜ਼ੋਰ ਲਾਇਆ, ਪੂਰੇ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਨਗਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਬੂਥ ਨਹੀਂ ਹਰਨ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਭੇਜਿਆ। ਪਰ ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਅਸੀਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਬਾਅਦ 'ਚ ਜੇ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਫਿਰੋ। ਇਹ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਤਕੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲੜਾਈ ਆਪੇ ਲੜੋ,
ਅਸੀਂ ਸਰਦਾਰ ਬਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜ ਕੇ ਰਲ ਕੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਲੜਨੀ ਦੋਵਾਂ ਬੰਨੇ। ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕਾ ਵੈਸਟ ਵਿਖੇ ਰਿਟਰਨਿੰਗ ਅਫਸਰ ਕਮ ਐਸਡੀਐਮ 1 ਡਾਕਟਰ ਦਮਨਦੀਪ ਕੌਰ ਏਸੀਪੀ ਤੁਸ਼ਾਰ ਗੁਪਤਾ ਅਤੇ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਪਰਮਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਗੋਰਾਇਆ ਵੱਲੋਂ 20 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਦੌਰਾਨ ਫਲੈਗ ਮਾਰਚ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵੋਟ ਦੇ ਹੱਕ ਬਾਰੇ ਜਾਗਰੂਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਆਖੀ ਗਈ। ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਅਧਿਕਾਰੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਜੁਆਇੰਟਲੀ ਫਲੈਗ ਮਾਰਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ 16 ਵੈਸਟ ਦੇ ਆਪਣੇ ਵੋਟਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਆਪਣਾ ਮਾਰਚ ਕੱਢਿਆ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਵੋਟ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨਾ ਆ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੀ ਵੋਟ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਡਰ ਦੇ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਭੈ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਆ। ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਪੂਰਾ ਸਹਿਯੋਗ ਰਹੇਗਾ, ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਡਿਊਟੀਜ਼ ਵਧਾਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਹਾਈਲਾਈਟ 'ਤੇ ਕੀਆ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਇਹੀ ਟਾਰਗੇਟ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਪੀਸਫੁਲ ਔਰ ਇੱਕ ਫੇਅਰ ਮੈਨਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਕਲਣਗੇ। ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਕੇਂਦਰੀ ਤੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਓਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸੋਨੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹਾਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿਖੇ ਚੋਣ ਮੀਟਿੰਗ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਹ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦੇਣ। ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸ਼੍ਰੀ ਸੋਨੀ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸ਼੍ਰੀ ਸੋਨੀ ਦੀ ਹਿਮਾਇਤ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਕੌਂਸਲਰ ਵਿਕਾਸ ਸੋਨੀ ਸਮੇਤ ਕਈ ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਹਰ ਇੱਕ ਇਮਾਮ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤਕਰੀਬਨ 1500 ਦੇ ਕਰੀਬ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਆਦਮੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਰਫ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਉਣੀ ਸੀ। ਅਤੇ ਸੋਨੀ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਵਾਅਦਾ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਨੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਵੈਸੇ ਮੁਸਲਿਮ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਵੋਟਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਪੈਂਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਵਾਅਦਾ ਕਰਨੇ ਹਾਂ, ਵੋਟਾਂ ਤੋਂ ਬੇਫਿਕਰ ਰਹੋ, ਸਾਰੀ ਵੋਟਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਬੇਨਤੀ ਕਰਨ ਲਈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਡੀ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਸੋ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਲੋੜ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਾਥੀ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੋ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੀ ਆਸ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿਓਗੇ। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਅਤੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਉਂਸਿਲ ਦਲਿਤ ਕ੍ਰਿਸਚਨਸ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰੋਸ਼ਨ ਯੂਸਫ ਸਮੇਤ ਕਈ ਆਗੂ ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਵਿਧਾਇਕ ਬਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਏ। ਸਰਦਾਰ ਮਜੀਠੀਆ ਨੇ ਰੋਸ਼ਨ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਮੀਤ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤਾ। ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਸਰਦਾਰ ਮਜੀਠੀਆ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਵਿੱਚ ਰੋਸ਼ਨ ਯੂਸਫ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਹਨ। ਕਾਂਗਰਸ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਦਲਿਤ ਅਤੇ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਰਹੀ ਹੈ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਗੁਰਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਟਿੱਕਾ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਹਲਕਾ ਦੱਖਣੀ ਤੋਂ ਉਮੀਦਵਾਰ ਤਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ, ਵਿਧਾਇਕ ਅਤੇ ਹਲਕਾ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਚੂੜੀਆਂ ਤੋਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਾਂਝੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਲਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਲੋਧੀ ਨੰਗਲ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਰਹੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਅਹੁਦਿਆਂ 'ਚ ਐਕਸ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਵੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਆ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਉਂਸਲ ਆਫ ਦਲਿਤ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਵੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਜੋ ਕਾਂਗਰਸ 'ਚ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਆ, ਜੋ ਪਾਟੋ ਧਾੜ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਆ, ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ 'ਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਬਿਲਕੁਲ ਭਟਕ ਚੁੱਕੀ ਆ ਔਰ ਕਿੱਸਾ ਸਿਰਫ ਕੁਰਸੀ ਦਾ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਔਰ ਜੋ ਐਟੀਟਿਊਡ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਾਂਗਰਸ ਚੀਫ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਇੱਕ ਨਫ਼ਰਤ ਭਰਾ ਐਟੀਟਿਊਡ ਦਲਿਤ ਭਾਈਚਾਰੇ ਪ੍ਰਤੀ, ਸ਼ਡਿਊਲ ਕਾਸਟ ਭਾਈਚਾਰੇ ਪ੍ਰਤੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਮਾਣ ਰੰਗਰੇਟੇ ਗੁਰੂ ਕੇ ਬੇਟੇ ਕਹਿ ਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ, ਮਗਰ ਮੌਜੂਦਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਜੋ ਡਿਸਲਾਈਕ ਹੈ, ਜੋ ਨਫ਼ਰਤ ਹੈ, ਜੋ ਹੇਟਰੇਡ ਹੈ ਸ਼ਡਿਊਲ ਕਾਸਟ ਭਾਈਚਾਰੇ ਪ੍ਰਤੀ ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀਜ਼ ਪ੍ਰਤੀ,
जिस तरीके की इल ट्रीटमेंट, जिस तरीके की स्टेप मदरली ट्रीटमेंट मौजूदा कांग्रेस के प्रधान वालों देखी जा रही है, वो तो दुखी होके अज कांग्रेस पार्टी नू अलविदा कह रही। और मेरी जब इन्हां नाल गल हुई कहिंदे जी नफरत नवजोत सिंह सिद्धू दी कल्ली शेड्यूल कास्ट भाईचारे तक या क्रिश्चन भाईचारे तक सीमित नहीं, कहिंदे हिंदू भाईचारे नू भी जिस तरीके नाल अपमानित किया गया उहदी गल जाखड़ साहब ने भी रखी है कि 42 MLA होने के बावजूद भी नवजोत सिंह सिद्धू ने उन्होंने विरोध इसलिए करता कि पंजाब च हिंदू चेहरा नहीं चाहिए, सिख चेहरा चाहिए। तो की है पंजाब नू वंडन की कोशिश की जा रही है। विधानसभा हलका अमृतसर दखनी तो श्रोमणी अकाली दल बादल अतः बहुजन समाज पार्टी के सांझे उम्मीदवार तलबीर सिंह गिल ने वार्ड नंबर 35 विखे चोन प्रचार करद्या मीटिंग नू संबोधन किया। उन्हां आख्या कि वह हल्के के संपूर्ण विकास लई वचनबद्ध हन अते इसलिए लोग उन्हां नू वड्डे फर्क नाल चोणां विच जेतू बणान। उन्हां दावा किया कि इस बार पंजाब विच श्रोमणी अकाली दल बादल अते बहुजन समाज पार्टी गठजोड़ की सरकार बनेगी। इस मौके पर इंद्रजीत सिंह, सतनाम सिंह बिल्ला, सुरजीत सिंह, परमजीत सिंह, सुकरात सिंह समेत कई लोग मौजूद सन। सब तो पहला तो मैं धन्यवाद करता नंबरदार जी का जिन्होंने अज मन बनाया श्रोमणी अकाली दल का साथ देने का, अपने भरा का साथ देने का। पांच साल से होना दे सू वोटा पाओ, मैं इन्होंने वोटा पा दिए, पर इन्होंने पहला पूछना भी है कि मंगने के लिए प्यार। एक जरा बंदा आज हल्के च 2-4 किलोमीटर सड़क नहीं बना सकिया झटका लग्या जद भारतीय जनता पार्टी दे कौमी जनरल सकत्तर तरन चुग दी अगवाई हेठ जलंधर तो पंजाब प्रदेश कांग्रेस दे जनरल सकत्तर सतनाम सिंह बिट्टा भारतीय जनता पार्टी विच शामिल हो गए। श्री चुग ने उन्हां नूं सन्मानित कीता। इस मौके राजेंद्र मोहन सिंह छीना, अरुण खन्ना, लविंदर बंटी भी मौजूद सन। पहले तो जिहड़ी ज्वाइनिंग हुई है कांग्रेस के प्रदेश के जनरल सैकटरी बड़े सीनियर आगू जलंधर कांग्रेस के अंदर एक बहुत वड्डा चेहरा सतनाम सिंह जी बिट्टा जिहड़े कांग्रेस के प्रदेश के महामंत्री भी ने, वो अज कांग्रेस पार्टी तो कांग्रेस पार्टी छड के भारतीय जनता पार्टी च शामिल हो रहे हैं। मैं इन्हों का भारतीय जनता पार्टी आते स्वागत करना और भारतीय जनता पार्टी से इन्हों पूरा मान सम्मान दिता जाएगा, क्योंकि कांग्रेस पार्टी वालों इन्होंने कागज़ भरे से, अज वो कागज़ भी ये पार्टी भारतीय जनता पार्टी के पक्ष वापस लै रहे। मैं इन्हों सारिया पॉलिसिया अच्छिया देख के कांग्रेस को अज अलविदा किया, क्योंकि एक करप्ट पार्टी है, किसी वर्कर का कोई ख्याल नहीं किया इन्होंने, और मोर दैन किसी वर्कर की कोई सुनवाई नहीं पार्टी के, सब अमीर बंद सुनवाई है, जेड़े पैसे थैले देंदे उन्होंने सुनवाई है, होर किसी की सुनवाई नहीं है। श्रोमणी अकाली दल बादल और बहुजन समाज पार्टी के विधानसभा हलका अमृतसर नॉर्थ तो उम्मीदवार अनिल जोशी ने वक् वक् इलाकों में चोन प्रचार किया और अपने हक में लोगों के समर्थन की अपील की। उन्हां आख्या कि वह हल्के के संपूर्ण विकास के मुद्दे से चोन लड़ रहे हैं। उन्हां चोन मीटिंग नूं भी संबोधन किया। महाराज जी इत बैठे जो बोल रहे थे, मैं मतलब मैं बोल लेंगे मैं गल करा, यह दिल दया भावनावान, यह दिलों निकलिया गल, इन्होंने कभी स्पीच नहीं की होनी, कभी कोई लीडर नहीं गए, ਇਹ ਮਾਤਾ ਸਾਡੀ ਆਮ ਘਰੇਲੂ ਮਾਤਾ ਵਾ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਨਿਕਲੀ ਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸੰਕਲਪ ਕਰਕੇ ਜਾਣਾ ਕਿ ਆਹ 5 ਸਾਲ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਭੋਇਕ 5 ਸਾਲ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਆ। 20 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਲਈ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਮੁਕੰਮਲ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਹਨ।
इस संबंध में चोन कमीशन दिया हिदायतों से जिला अमृतसर के सारे 11 विधानसभा हल्कों दिया वोटर सूचियां तैयार कर ली गई हैं और हुण वख-वख रिटर्निंग अफसर वालों ये वोटर सूचियां वख-वख उम्मीदवारों को मुहैया करा दी जाएगियां। इस तों इलावा ये वोटर सूचियां 20 फरवरी को होने वाली वोटिंग लई तैनात की जाने वाली टीमों भी दित्तियां जाएगियां। कमीशन दी हदायतों मुताबिक 80 प्लस वोटर या कोई हैंडीकैप वोटर जिसने अप्लाई किया है कि वह भी घर बह के वोट पाना चाहता है वह भी साढ़े को अटारी कंस्टीचुएंसी के 106 फॉर्म आए ने उन्होंने असी टीमां डिप्यूट कर दित्तियां ने और 7 तरीक नूं जदों साडा बैलेट पेपर तैयार हो जाएगा तो साडियां टीमां घर घर जाके उन्हां को भी वोटां पवाएंगियां। बाकी असी सारे प्रिजाइडिंग ऑफिसर और पोलिंग ऑफिसर डिप्यूट कर दिते ने 7 तरीक नूं और 16 तरीक नूं उन्हां दी रिहर्सल रखी है 19 तरीक नूं उन्हां नूं डिस्पैच किया जाएगा। साढ़े ऑब्जरवर साहबान ने भी साढ़े स्ट्रोंग रूम वगैरह देख लए ने काउंटिंग सेंटर वगैरह की तैयारी हो गई है और डीसी साहब दियां हदायतों मुताबक और कमीशन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और सीईओ पंजाब दियां हदायतों मुताबक साड़ी पूरी तैयारी है और पूरे पीसफुली जी इलेक्शन करवा ली जाएगी और इस दे नाल ही जिहड़ियां कोविड दियां गाइडलाइनस ने कि जिहड़े भी साढ़े पोलिंग स्टाफ और प्रिजाइडिंग ऑफिसर साहबान ने सारे वैक्सीनेट होने चाहिए ने। जितों हाँ जिहड़ा वोटर लिस्ट है साड़ी तैयार हो गई है 5 जनवरी नूं इहदी पब्लीकेशन होई सी उस तों बाद 31 तरीक तक जिहड़ा सैकेंड सप्लीमेंट है वह भी तैयार हो गया। अज 3 बजे तो बाद जिहड़ियां रजिस्टर्ड रैकोगनाइज पार्टियां ने उन्हां नूं इहदी एक एक कापी फ्री ऑफ कॉस्ट दित्ती जाएगी और जिहड़े बाकी उम्मीदवार ने चाहे वह इंडिपेंडेंट ने जो वह भी लैना चाहते ने उहदा अपना प्राइस दे के वह भी इहदी कापी लै सकते ने। इस तों इलावा हर एक पार्टी नूं एक एक कापी दित्ती जाएगी और फिर पोलिंग वाले दिन 4 कापियां जिहड़ियां ने हर एक पोलिंग स्टेशन ते भेजियां जाणगियां। ये सारियां कोल लिस्टां पहुँच चुकियां ने और 19 तरीक नूं जदों पार्टियां डिस्पैच होणगियां ते वोटर किटां दे विच हर एक बूथ की कापी जिहड़ी है उस बूथ ते सप्लाई की जाएगी। 20 फरवरी नूं होण जा रही विधानसभा चोणां नूं लै के सारियां ही तैयारियां मुकम्मल कीतियां जा रही ने और इलैक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की हिदायतां ते ज़िला अमृतसर के जिन्हें भी 11 विधानसभा खेत्र ने उन्होंने सारे आरओज वालों जिहड़े रिटर्निंग अफसर ने उन्होंने वालों जी वोटर सूचियां तैयार कर लिया गई ने और सारी ही पोलीटिकल पार्टियां और जिहड़े उम्मीदवारों उन्होंने ये सारिया सूचियां दी जा चुकिया ने और कुल मिला के इलैक्शन तैयारियां मुकम्मल ने। हुण इंतजार है 20 फरवरी का जिस लोग अपने संविधानिक हक का इस्तेमाल करेंगे। कैमरामैन राकेश कुमार ने संदीप चाल फर्स्ट न्यूज़ अमृतसर। पंजाब विच विधानसभा चोणां 20 फरवरी नूं होण जा रही ने जिस दे चलदे सारिया सियासी पार्टियां ने अपनी चोन मुहिम नूं तेज कर दिता है ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਇਸ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਾਂਝੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਗੁਨੀਵ ਕੌਰ ਮਜੀਠੀਆ ਨੇ ਮਜੀਠਾ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪਿੰਡਾਂ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅਤੇ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਪਾਰਟੀ ਗੱਠਜੋੜ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਲੀਡ ਜਿਤਾਉਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਗੁਨੀਵ ਕੌਰ ਦਾ ਮਜੀਠਾ ਪਹੁੰਚਣ 'ਤੇ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਬੀਬੀ ਗੁਨੀਵ ਕੌਰ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਉਹ ਇਸ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਨ। ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਬਹੁਤ ਸਤਿਕਾਰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਉਹਨਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਜਿੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪਿਆਰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਘੱਟ ਘਰੇ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਬਿਕਰਮ ਜੀ ਨੂੰ। ਮੇਰੀ ਬਸ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਉਹੀ ਪਿਆਰ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲੇ, ਜੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ, ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਮਿਲੀ ਜਾਵੇ। ਬੀਬੀ ਗੁਰਵੀਨ ਕੌਰ ਨੂੰ ਬੜੇ ਭਾਰੀ ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਤਾਵਾਂਗੇ, ਚੰਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਸਾਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਸੀ ਉਹ ਜਿੰਨਾ ਸਾਡਾ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀ ਸਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੂਰਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਮਤਲਬ ਸਰ ਪਹਿਲੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਰ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਉਹ ਘਰ ਘਰ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਈ ਡੈਥ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਅਤੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਬੀਬੀ ਜਸਪਾਲ ਕੌਰ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਸਾਥ ਦਿਆਂਗੇ। ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕਾ ਬਟਾਲਾ ਤੋਂ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਫਤਿਹ ਜੰਗ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਦੇ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਵੀਨ ਕੁਮਾਰ ਲਾਟੀ ਮਹਾਜਨ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਹੋਈ ਮੀਟਿੰਗ ਨੂੰ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕੌਮੀ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਤਰਨ ਚੁੱਗ ਨੇ ਸੰਬੋਧਨ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਸਮਰਥਨ ਦੇਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਰਜਿੰਦਰ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਛੀਨਾ, ਵਿਨੇ ਮਹਾਜਨ, ਰਾਕੇਸ਼ ਮਹਾਜਨ, ਹਮਿਤ ਮਹਾਜਨ, ਰੰਜਨ ਮਲਹੋਤਰਾ,
राजीव डोगरा समेत कई लोग मौजूद सन। बाजवा साहब दी कंपेन दी जड़ी है उरी जांच कीती है, बहुत अच्छी कंपेन इत्थे चल रही है, बड़ी कार्यकर्ता च बड़ा उत्साह है। भारतीय जनता पार्टी का 21 कार्यकर्ता फतेह भाजी नू विधानसभा च पहुंचाने से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने वास्ते पूरी मेहनत नाल लगा। कौंसलर्स नाल भी मेरा बहना होया, सारे कौंसलर्स ने अपना अपना काम समेटिया होया, गति पूरी तेजी नाल है। और निश्चित रूप से मैं लगता है कि पिछली मीटिंग तो आज दी मीटिंग च पार्टी होर तेजी नाल वधी है। और इन्होंने अगले हफ्ते का टारगेट रखा है घर घर जाण दा, जनता नूं संपर्क करन दा, वड्डे वड्डे नेतावां दीआं रैलियां करन दा, और वो सारे काम पूरे हो। अगली रणनीति पार्टी के वर्कर जिहड़े जी जान दे नाल इस सीट नूं जितण वास्ते एड़ी चोटी का जोर लग के जितांगे, इहदे च कोई कोताही नहीं वरतांगे, कोई भी कार्यकर्ता पिछे नहीं रहूगा, क्योंकि ये बटाले का इतिहास रहा। अज पहली बारी नहीं, जंग संघ के समय तो चले आओ, असी कभी भी हार जी है थोड़ी कित स्वीकार नहीं कभी भी की, और कभी बारी इन्हों हराया। विधानसभा हलका ईस्ट विखे हलका वासियों वालों साड़ी फास्ट न्यूज़ टीम नाल गलबात करदिआं आख्या गया कि 20 फरवरी नूं वोटां उस उम्मीदवार नूं पैणगीआं जो हलका वासियों दीआं मुश्किलां सुणेगा अते हलका वासियों विच विचरेगा अते हलका ईस्ट दे विकास कम्मां नूं पहल दे आधार ते मुकम्मल करेगा अते हलका वासियों दी आवाज़ नूं बुलंद करेगा। पेश है इस संबंधी फास्ट विद इक स्पैशल रिपोर्ट। ईस्ट हलके दा हाल देखो जी, तुसीं आप ही देख लो ईस्ट हलके दा की हाल है। ना कोई काम होया 5 सालां च, ना तो यह जोड़े फाड़ गल चल जाओ, कूड़ा ही कूड़ा सारे पन्ने, तारा का ढेर साड़ी गली च 5 साल हो गए सू कहते कि तारा जी है तो सही कर दो, साडा कोई काम नहीं होया हल्के। सानू MLA वो चाहिए जिहड़ा साडे हल्के जाके विचरे, जिन्हों आप सीधे मिल सकीए। साडे हल्के दे MLA 5 साल हो गए साडे हल्के च वड़े ही नहीं। आ हुण 15 दिन होए आ इलैक्शन की, जो आवाज़ आई है जो भी परले पन्ने टिकट हैवी बंदे नू मिल गई है तो उन्होंने इत्थे आना शुरू करता, उस तरह साडे हल्के च वड़े ही नहीं। फोन वो किसी का चुकते नहीं, अपने कौंसलर का फोन नहीं चुकते। एक दी इत्थे साडे नाली बंद हो गई, अपने कौंसलर नूं ही फोन किया, साडे कौंसलर ने साडी कोई सुनवाई नहीं की। बंदा सानूं वह चाहिए MLA जिहड़ा साडे वेरे विचरे साडे को आए, आप जो को जा सकी आप अप्रोच कर सकीए, जिहड़ा भी काम है साडे हल्के का होवे ना, कि जिहड़े साडीआं वोटां लै के जिन्होंने बनना तो जो काम ही ना साडे काम ही ना होणगे तो फिर की फायदा। मैनूं दसो हल्के हाल तुहाडे सामने आ, देखो जी सड़कां सारियां टुटियां हुई, कोई सुनदा नहीं है, 4 साल हो गए है इस इलाके की कोई सुनवाई नहीं हो रही है, सारे इलाके नवे बन गए, सारे लड़के इलाके दड़क बनिया, इस इलाके कोई सुनता नहीं पाया। आगे घट्टो घट्ट जोड़ा भी बंदा इतने आवे चजदा आवे ता कि इस इलाके लोगों की सुने, इतने आवे इतने विचरे लोगों के वेखे लोगों नहीं, कोई भी बंदा वोट ऐसी करके पाता ना कि उस इलाके की सुनवाई की जाए, उस इलाके होवे गल, जे उस इलाके की सुनवाई नहीं होगी तो फिर की करेगा बंदा। कुछ इलाके जिन्हें सुनवाई हो रही है, कुछ इलाके जिन्हें हो ही नहीं, बिल्कुल नहीं हो रही है। हुण सुंदरनगर च वेखो तुसीं की हालात होए पे सड़कां दे इत्थे। हल्के दा हालात यही है जिहड़ा भी मतलब पार्टी हैगा, एक वारी आने तो बाद फिर अपने कोल दोबारा मिलन नूं चाहे मुहल्ले का कुछ हाल वेखन नूं आंदे ने। उम्मीदवार ये चाहिए कि अपने 24 घंटे अपने मुहल्ले का ध्यान रखे, मतलब कोई कंप्लेंट जाए चाहे जो मर्जी जाए उहदा मसला हल होना चाहिए जी। साढ़े वोटां नाल मंत्री MLA कौंसलर जो भी बंदे साढ़े वोटां नाल बंदे, पर साडी सुनवाई कोई होंदी नहीं। आपां नूं वो उम्मीदवार चाहिए जी कि जो अपना वोट लेके फिर साढ़े काम वास्ते 24 घंटे तत्पर हाजिर रहे, योदा उम्मीदवार चाहिए अपन। बहुत ही सर माड़े हालात है इतने तो सर, कोई भी नहीं इन्होंने कुछ किया, ना कोई गलियां बधाई, ना कोई इन्होंने ना कुछ इन्होंने काम किए, इतने कोई डिवेलपमेंट नहीं हुई सर। अपने इलाके च कुछ भी नहीं, कोई 3 नंबर गलियां आई हैं इतने, 1-2 गलियां आई हैं, कुछ भी नहीं इन्होंने ना कोई काम किए ना कुछ डिवेलपमेंट की है। कैंडीडेट होना जो किसी की सुने, किसी को कोई भी काम पवे नाल ही साथ दे, नाल जो भी काम हो उस टाइम आ के करन, अपना इलाके का सुधार हो थोड़ा कुछ करन। उस टाइम जो वोटा मंगन आते सारे आ जाते, जो टाइम होंगे और सगो आना चाहिए, जो लोड़ होंगी और कोई आता नहीं सर। कैंडीडेट होना चाहिए कि दोबारा जो आप काम पैंता दोबारा साढ़े साथ दे आ के साड़ी मुश्किल सुझाण, तो इलाके थोड़ा वधिया करन। सरकार वालों लोगों को मेडिकल फैसिलिटी देने का दावा किया जाता है और बहुत बड़ा बजट इस सेवा वास्ते रखा जाता है। गरीब और जरूरतमंद लोग सरकार दी दित्तियां सेवावां ते निर्भर होंदे हन, घट खर्चे विच अपने इलाज की उम्मीद रखते हैं।
कई सरकारी अस्पतालों में मरीजों लिए दवाइया मुफ्त होंदिया हैं और कई टेस्ट घट पैसों में किए जाते हैं। साड़ी फास्टवे न्यूज़ टीम ने सिविल हॉस्पिटल का दौरा किया जिथे मरीज वख-वख विभागों में अपने इलाज लिए खलोते नज़र आए। सिविल हॉस्पिटल में मरीजों लिए दवाइया मुफ्त होंदिया हैं और औरतों लिए अल्ट्रासाउंड की सेवा भी बिल्कुल मुफ्त है। साड़ी टीम ने विभागों को विजिट किया जिथे अल्ट्रासाउंड का सैक्शन मशीन खराब होने कारण बंद सी। अल्ट्रासाउंड वास्ते औरतों को बाहर जाना पै रहा है जो कि वद पैसों कारण उन्हां दी पहुँच तो बाहर सी। इलाज करवाउन आए मरीजों ने साड़ी टीम नाल गलबात करदिया सिविल हॉस्पिटल विच आ रही परेशानियों बारे दस्या। साड़ी टीम ने सिविल सर्जन डॉक्टर चरणजीत सिंह नाल भी गलबात की। असी जी बच्चों की तबीयत ठीक नहीं सी ते दवाई लैन वास्ते आए थे सिविल हस्पताल, तो चलो डॉक्टर ने चैकअप वगैरह किया वा तो दवाइया लिख के दतिया तो डिस्पेंसरी आए लैन वास्ते तो वो दवाइया नहीं उन्होंने कोल है। इतने मैं लाइन च लगा वा तो मेरे अगे 8-10 जने लगे से सारियां नूं इहो कह रहे भी दवाइया तुहानूं बाहरों मिलन गईआं, तो मतलब कहण दा भी इत्थे किसी भी तरह की जिहड़ी सहूलत जिहड़ी लोकां नूं नहीं दित्ती जा रही, लोगों महंगे भाव दीआं दवाइया जिहड़ीआं बाहरों लैणीआं पै रहीआं। हाँ देखिया जी मरीज परेशान हो रहे आ, अल्ट्रासाउंड किसी नूं लिख के दित्ता डॉक्टरां ने अल्ट्रासाउंड वाली साइड ते जांदे आ ते अगों पता लगदा भी मशीन खराब आ बंद आ तो तुसीं बाहर जाओ ते बाहर ते निरी लुट हो रही आ। बिल्कुल जी सरकारों ध्यान देना चाहिए, कोई सरकारा तो कहदियाँ कि बहुत तरक्की की आ, तरक्की इतने आके देखो तुम्हें पता लगे तरक्की की आ। उधरली सिविल हॉस्पिटल जरा साडा अल्ट्रासाउंड की मशीन खराब हुई सी जरा खर्चा अंदाजन 4.5 लाख के करीब खर्चा है, तो वो अपरूवल जी क्योंकि MD साहब तो मिल गई है, वो अपरूवल सानू आ चुकी है, तो जेडे टैक्नीशियन ने रिपेयर करनी है उन्होंने गल हो गई है, उन्होंने कहा अभी कुछ दिनों आके यदि रिपेयर कर जाएंगे, तो वो उम्मीद है कि थोड़े दिनों में जी है मशीन क्योंकि खर्चे की अपरूवल आ गई है गल होगी और चालू हो जाएगा, पर नाल ही असी मैं SMO अज किया कि एक नवी मशीन के लिए भी प्रपोजल जी भेजी जाए, तो वह भी असी जल्दी प्रपोजल भेज के कोशिश कर रहे हैं कि सरकार वालों एक नव असी अल्ट्रासाउंड मशीन की अपरूवल लैके एक नवी मशीन ला दी जाए। साड़ी फास्ट न्यूज़ टीम इस वेल खड़ी है सिविल हॉस्पिटल अमृतसर, असं वेखते पे हाँ कि जरूरतमंद लोग इतने आते हैं अपने इलाज वास्ते दवाइया वास्ते अते कई एक्सरे या अल्ट्रासाउंड वर्गियां सेवावां लैन। देखने में आ रहा है कि तकरीबन इतने गैजेट्स बंद पए हुए हैं और खासकर अल्ट्रासाउंड जिथे कि इस वेले प्रैगनेंट लेडीज़ अपने टेस्ट करवाने वास्ते आ रही हैं लेकिन मशीन बंद होने करके उन्होंने यह टेस्ट बाहर रैफर करते जा रहे हैं। बाहर जिमें एक गरीब आदमी वास्ते बहुत दिक्कत है यह अल्ट्रासाउंड वगैरह करवाना क्योंकि एक महंगा प्रोसैस हैगा है। असं मंग रखते हैं अगे कि भैया जिनी जल्दी हो सके गैजेट सारे वर्किंग इतने करन ताकि जो गरीब आदमी और जरूरतमंद लोग जो इतने एक आस न लाते हैं उन्होंने आस टुटे ना। कैमरा परसन अजय नाल JP सिंह फास्ट न्यूज़ अमृतसर। विधानसभा हलका अमृतसर दक्षणी तो श्रोमणी अकाली दल बादल बहुजन समाज पार्टी के सांझे उम्मीदवार तलबीर सिंह गिल ने अपना चोन प्रचार करद्या वार्ड नंबर 65 की गुरु नानक कलोनी विखे चोन मीटिंग संबोधन किया, लोगों श्रोमणी अकाली दल बादल नीतियां बारे जागरूक किया। उन्हां लोगों नूं अपील की कि हल्के के संपूर्ण विकास लई लोग उन्हां नूं वोट देण। वार्ड के लोगों ने सरदार गिल नूं सन्मानित किया। इस मौके सरबजीत सिंह, मनजीत सिंह, परमजीत सिंह अते गुरमीत सिंह समेत कई लोग मौजूद सन। बेनती करने वास्ते एक मैं तुहाडा वादा करदा कि जिन्नी ज्यादा वोट तो इत्थों बूथ चुका दोगे मैं उन्नी छेती डंप चुका दूंगा। इस वड्डी मार ते आपां ही चलंदे आ ना, डंप की मारते आप ही चलेंगे, जिनी वही लीड ना बूथ जिताओगे उन्नी जल्दी, क्योंकि मेरे को सबूत होगा प्रूफ होगा तो मैं जाके अगलिया के अगे रख देना कि हूँ आह सारा रिजल्ट तो हूँ दसो करना की जी छेती दसो। बट देखो मैं अज तक मैं कोई किसी तरह का समझ लेता कोई कह तरह का, पर मैं उन्नी गल करता ना जिनी कि मैं पका देनी है, तो जे मेरे रसों बहर हो मैं मूँह से जवाब दे देना करने वाली हुई तो फिर यही आखना सवेरे आज फिर आखना हूँ ही करा ला ये हो जाना करा। सो इस करके भाओ वेखो मैं पार्टी ना गल करके आया, इन्हों लोगों ने जोड़े 25-25 हज़ार की लीड ना इतों जित के गए आ, जिन्हों की सब तो ज़्यादा लीड जी लीड निकली है चाहे सुल्तान विंडो तो चाहे निकली है इतों, तो चाहे एक सौ ने इतने खाधी तो एक ने सौ खाधी सुल्तान विंडो, तो 25 हज़ार की लीड ना जित के चल गया तो मैंने दसो उस बाद आगे बढ़िया। इस करके भाओ वेखो मैं ये सारा दुख जानता, मैं तो इतने रहा। सो इस करके इनू इतों कढ़ना बहुत जरूरी आ, ये तो ना निकलिया तो फिर साढ़े भी इतने रहने का फायदा कोई नहीं। विधानसभा चोणा 2022 नूं लैके डिप्टी कमिश्नर कम जिला चोन अधिकारी गुरप्रीत सिंह खैरा वालों चोणा के मद्देनज़र ऑबजरवर अते जिला चोन अधिकारी की हाजिरी विच पोलिंग स्टाफ की रेंडमाइजेशन की गई। इस मौके उन्होंने आख्या कि इस अभ्यास में
7 ते 17 फरवरी नूं कीता जावेगा। इस मौके जनरल ऑबजरवर संतोष कुमार यादव, अरुण किशोरी डोगरी, विनोद सिंह समेत कई लोग मौजूद सन। श्रोमणी अकाली दल बादल अते बहुजन समाज पार्टी के हलका उत्तरी तो उम्मीदवार अनिल जोशी का जन्मदिन उन्होंने समर्थकों वालों मनाया गया। इस मौके पर केक कटिया गया अते वधाई दी गई। राजा जोशी, विक्की एरी, जपलीन जोशी, कौंसलर अमन एरी, जगजीत सिंह खालसा समेत कई लोग मौजूद सन। तो हूँ ये इकट्ठे हो रहे हैं क्योंकि जे चन्नी नूं अनाउंस करते हैं तो सिद्धू उस तो बाद क्योंकि वो तो भजन का राह लभदा पिया। मेरा ख्याल जितों तक नवजोत सिंह सिद्धू इलैक्शन तो भजन का राह लभदा पिया, हो सकता चन्नी वो वास्ते वरदान साबित हो जाए भी उन्होंने भजन का राह लभ जाए तो वह क्विट कर जे भी मैं नहीं इलैक्शन लड़नी, मैं मुख्यमंत्री कहा ही इन्होंने बुला, तो वह कोई अदकथ नहीं गी क्योंकि वह तो हूँ जो वह सूपड़ा साफ उत्तों हो रहा, कोई बंदा वह चलता नहीं पाया, सारी कांग्रेस अकाली दल शामिल हो रही है। फिर हार मन ली है ना उन्होंने, हार मन ली है उन्होंने तो भजन राह लभदा इज्जत बचाने, हारना उन्हें महसूस होंगे भी बिक्रम जीठे तो हूँ बाकी है भी कागज भरे गए हूँ हारना तो आई है भज के हरे चाहे लड़के हरे ये चंगा वा लड़के हरे तो चंगा भजे ना। मेरा जरूर माड़ा जहा मन च आया कि यार इन्ना काम करके आप हार गए पर लोगों के दिलों में मैं जिंदा सी, लोगों के दिलों च अनिल जोशी पूरा प्यार दे नाल बैठा है, वो दिलों चो बाहर आ गया, हूँ लोग प्यार करते पे आ, लोग गाने बोलते पे आ, लोग भंगड़े पाते पे आ, जिते मैं जाना मैं प्यार मिलता पाया, लोग मिस करते पे से यार का याद करते पे से, इस करके ये इलैक्शन दिन ब दिन जी साड़ी जित वल वध रही है। वार्ड नंबर 67 इनसाइड गेट हकीमा विखे मुड़े बिजली के खंभे ते लटक दियां हाई वोल्टेज तारा लोगों दी जिंदगियां नाल खिलवाड़ कर सकदियां हन अते बिजली विभाग इस वल कोई ध्यान नहीं दे रहा, जिस दे चलदिया उत्थे दे लोकां अते राहगीरां ने साडी फास्ट न्यूज टीम नाल गलबात करदिया आख्या कि इस नाल जानी नुकसान हो सकता है, पर बिजली विभाग क्यों नहीं ध्यान दे रहा ये सोचण दी गल है। जिस दे चलदिया कुछ लोगों ने आख्या कि हल्के विच विकास कामां दे तहत काम चल रहे हन अते जल्द ही इन्हां लटकदियां तारां नूं हटाया जाएगा। हुण देखना होवेगा कि साड़ी इस खबर तो बाद बिजली विभाग किन्ना कु जागरूक हुंदा है। पेश है इस संबंधी फास्ट वे दी एक स्पेशल रिपोर्ट। विधानसभा हलका दखनी दी वार्ड नंबर 67 विखे जो कि बिजली दे तारां जां बिजली दे खंभिआं दी गल कर लईए बिल्कुल दूरे होए पए ने, तारां बिल्कुल लटकदियां पईआं ने ते मोदे साज दे विच लोग जिंदगी बतीत करन नूं मजबूर ने। जिस संबंध दे विच लोकां नाल साडी टीम वल्लों गलबात की गई है उन्हां दा आखना हैगा कि इत्थे कोई हादसा हाले तक वापरिया तां नहीं है पर जल्द ही इस तारां नूं हल कीता जाएगा, इतों हटाईया जाएगियां क्योंकि विकास पद्धर के नाँ के उत्ते जां विकास कामां दे काम जंगी पद्धर ते इत्थे चलदे पए ने, लोकां दा इही आखना हैगा पर जल्द ही चुकियां जाएगियां। पर जे देखण च जिहड़ियां आ रहीआं कि जिहड़ी मुसीबत जां हादसे नूं कोई दस्तक दे रहीआं जिहड़ीआं तारां काफ़ी हेठां तक लमक रहीआं ने ते सो लोकां दी मंग है कि पहल दे आधार दे उत्ते पहलां तां तारां जल्द तों जल्द हटणियां ही चाहीदियां तां जो कोई हादसा ना वापर सके। कैमरामैन राजन कुमार दे नाल सुशील शर्मा, फास्ट वे न्यूज़ अमृतसर। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਚੋਣ ਅਫਸਰ ਕਮ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਵੱਲੋਂ 20 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਟਰਾਂਸਜੈਂਡਰ ਵੋਟਰਾਂ ਅਤੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵੋਟ ਦੇ ਹੱਕ ਬਾਰੇ ਜਾਗਰੂਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਨੋਡਲ ਅਫਸਰ ਸਵੀਪ ਕਮ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਿੱਖਿਆ ਅਫਸਰ ਜੁਗਰਾਜ ਸਿੰਘ ਰੰਧਾਵਾ, ਬਾਲ ਵਿਕਾਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਅਫਸਰ ਸ਼੍ਰੀਮਤੀ ਮੀਨਾ ਦੇਵੀ ਸਮੇਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਅਧਿਕਾਰੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਪੱਛਮੀ ਤੋਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਾਂਝੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਡਾਕਟਰ ਦਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਚੋਣ ਦਫ਼ਤਰ ਕੌਂਸਲਰ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਗਿਆ। ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਦਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ। ਸਰਕਲ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜਸਕਰਨ ਸਿੰਘ, ਸਰਕਲ ਪ੍ਰਧਾਨ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਕਵਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਇਸ ਵਾਰਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦਫ਼ਤਰ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਆ, ਦਾਸ ਨੇ ਉਦਘਾਟਨ ਕੀਤਾ ਔਰ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅਤੇ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਰਕਰ ਸਾਹਿਬਾਨ, ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਅਤੇ ਦੋਵੇਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਇਹਦੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਏਰੀਆ ਹੈਗਾ ਆ, ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬਹੁਤ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਹੁੰਮ ਹੁੰਮਾ ਕੇ ਅਤੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਤੋਂ ਇਹ
ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਮੰਗ ਦੱਸਦੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਨਾਲ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਇਹ ਇੱਥੋਂ ਜਿਤਾ ਕੇ ਭੇਜਣਗੇ ਔਰ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਇਹ ਸੀਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਪਾਰਟੀ ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਵਰਕਰ ਸਮਾਨ ਜਿੱਤ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾਉਣਗੇ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵੇਖਣ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਹੁੰਚਣ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਜਲਦੀ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕਰ ਬੈਠਦੇ ਹਨ। ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਰੇਲ ਲਾਈਨ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਫਾਟਕ ਲੱਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਫਾਟਕ ਦੇ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਰੇਲ ਗੱਡੀ ਦਾ ਲੰਘਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਲੰਘਦੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਨੂੰ ਦੋਨੋਂ ਪਾਸਿਓਂ ਰੁਕਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਫਾਸਟਵੇ ਨਿਊਜ਼ ਟੀਮ ਨੇ ਕੁਝ ਥਾਵਾਂ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕੀਤਾ ਜਿੱਥੇ ਰੇਲ ਲਾਈਨ 'ਤੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਫਾਟਕ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਬੰਦ ਫਾਟਕ ਦੇ ਥੱਲਿਓਂ ਆਪਣੇ 2-ਵੀਲਰਸ ਕੱਢਦੇ ਵੇਖਿਆ ਗਿਆ। ਕਿਤੇ ਵੀ ਪਹੁੰਚਣ ਦੀ ਜਲਦੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪਰ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦਾ ਖਤਰਾ ਸੋਚੇ ਬਗੈਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਵੇਖਣ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਕਿ ਕੁਝ ਲੋਕ ਪੈਦਲ ਸਾਈਕਲ ਅਤੇ 2-ਵੀਲਰਸ ਰੇਲ ਲਾਈਨ 'ਤੇ ਬੰਦ ਫਾਟਕ ਤੋਂ ਕੱਢ ਰਹੇ ਸਨ। ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਸਮਝਦਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਰਕਤ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਭਾਰੀ ਗਲਤੀ ਦੱਸਿਆ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਰੁਕੇ ਹਾਂ, ਜਿੰਨਾ ਤੱਕ ਫਾਟਕ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲ੍ਹਦਾ ਉਨਾਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਥੱਲਿਓਂ ਦੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਵੀ ਗਵਾਉਂਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਪਿਆਰੀ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਕਾਹਲੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆਰੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਖਲੋ ਗਏ, 2-4 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਖਲੋ ਗਏ ਹਾਂ। ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ ਵਿਗੜ ਜਾਣਾ, ਕੰਮ ਉਹੀ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਆਪਾਂ ਚੱਲੇ ਉਹ ਕੰਮ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿਣਾ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਕਾਹਲੀ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਜਾਨ ਗਵਾ ਲੈਣੀ ਆ। ਕਾਹਲੀ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਿਆਰੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਖਲੋਤੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਤੱਕ ਫਾਟਕ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲ੍ਹਦਾ ਉਨਾਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਉਲੰਘਣਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਇਹਦੀ। ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਇੱਕਦਮ ਰੁਕਣਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖੀਏ, ਜੇ ਫਾਟਕ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਵੀ ਆ ਤਾਂ ਵੀ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਈ ਟ੍ਰੇਨ ਵੀ ਲੰਘਣ ਡੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਇਹ ਗਲਤ ਹੈ ਜੀ, ਬੰਦ ਫਾਟਕ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੂਲ ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਜੇ ਫਾਟਕ ਬੰਦ ਹੈਗਾ ਫਾਟਕ ਦੇ ਨੀਚੋਂ ਵੀ ਐਕਟਿਵਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੰਘਾਉਂਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਅਦ 'ਚ ਗਲਤੀ ਆਉਂਦੀ ਫਾਟਕ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਵੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗਲਤ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਲਿਆਂ ਦਾ ਜੇ ਫਾਟਕ ਦੇ ਥੱਲੋਂ ਨਿਕਲ ਗਏ ਜੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਗਲਿਆਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ, ਨੁਕਸਾਨ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈਗਾ ਵੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਹੱਕ ਟ੍ਰੇਨ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਹੱਕ ਟ੍ਰੇਨ ਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਫਾਟਕ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਨਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਕੋਈ ਵਹੀਕਲ ਨਹੀਂ ਇੱਥੋਂ ਲੰਘਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਇੰਨੀ ਕਾਹਲੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਪੁੱਲ ਵੱਲੋਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਜੇ ਇੰਨੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਵੇਟ ਕਰ ਲੈਣ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਇੰਨੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਕਿਹੜੀ ਕਾਹਲੀ ਹੈ? ਰੇਲ ਟਰੈਕ 'ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੱਕ ਰੇਲ ਗੱਡੀ ਦਾ ਨਿਕਲਣ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਥਾਰਟੀਜ਼ ਨੇ ਰੇਲ ਫਾਟਕ ਅਗਰ ਬਣਾਇਆ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਕਰਕੇ ਬਣਾਇਆ ਤਾਂ ਕਿ ਲੰਘਦਾ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਰੁਕ ਜਾਵੇ ਜਦੋਂ ਕਿ ਰੇਲ ਗੱਡੀ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਲੰਘਣਾ ਹੈ। ਬਟ ਅਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬੰਦ ਫਾਟਕ ਦੇ ਥੱਲਿਓਂ ਵੀ ਲੋਕ ਆਪਣੇ 2-ਵੀਲਰਸ ਕੱਢਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਨ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਰਿਸਕੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਔਰ ਅਨਨੈਸਸਰੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਵੀ ਤਕਲੀਫ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਜਲਦੀ ਕਾਹਦੀ ਹੈ? ਜਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਹੀ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਜੋ ਕੰਮ ਹੋਣਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇੰਨੀ ਸਮਝ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਅਗਰ ਰੱਖਣ ਲੋਕ ਤਾਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਬਚਾ ਲੈਣ। ਹਾਦਸੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਹੁੰਦੇ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੋਚ ਰੱਖਣ ਲੋਕ, ਜੇ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਲਾਈਓਵਰ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਅਗਰ ਟਰੈਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਾਟਕ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫਾਟਕ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੀ ਰਹਿਣ। ਕੈਮਰਾ ਪਰਸਨ ਅਜੇ ਨਾਲ JP ਸਿੰਘ, ਫਾਸਟਵੇ ਨਿਊਜ਼, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ। ਕੋਰੋਨਾ ਦੀ ਤੀਜੀ ਲਹਿਰ ਨਾਲ ਨਿਪਟਣ ਲਈ ਸਿਹਤ ਵਿਭਾਗ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ 28 ਸਿਹਤ ਸੇਵਾ ਕੇਂਦਰਾਂ ਵਿੱਚ 49 ਟੀਮਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ 65 ਮੋਬਾਈਲ ਟੀਮਾਂ ਵੱਲੋਂ ਘਰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਕੋਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਲਗਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ 28 ਸਿਹਤ ਕੇਂਦਰਾਂ ਅਤੇ ਸਿਵਲ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿਖੇ ਸਵੇਰੇ 8 ਤੋਂ 12 ਵਜੇ ਅਤੇ ਦੁਪਹਿਰ 12 ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ 6 ਵਜੇ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਸਥਾਨਾਂ 'ਤੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੋਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਸਰਦਾਰ ਖਹਿਰਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸ਼ਹਿਰ ਅੰਦਰ 65 ਮੋਬਾਈਲ ਟੀਮਾਂ ਸਵੇਰ ਵੇਲੇ, 47 ਟੀਮਾਂ ਅਤੇ ਸ਼ਾਮ ਵੇਲੇ 18 ਟੀਮਾਂ ਘਰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੋਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਦੇ ਟੀਕੇ ਲਗਾ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਤਾਂ ਜੋ ਇਸ ਮਹਾਮਾਰੀ 'ਤੇ ਕਾਬੂ ਪਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕਾ ਰਾਜਾ ਸਾਂਸੀ ਦੇ ਪਿੰਡ ਬਹਿੜਵਾਲ ਅਤੇ ਕਿਰਲੜ ਵਿਖੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਲੋਪੋਕੇ ਨੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ। ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਚੋਣਾਂ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਾਰ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਪਾਰਟੀ ਗੱਠਜੋੜ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੇਗੀ। ਆਪਣਾ ਲੀਡਰ ਚੁਣਨਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ
ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਆ ਇਹ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਆ। ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਹਰੇਕ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਰਦਾਰ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਲੋਪੋਕੇ ਜੋ ਕਿ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਾਂਝੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਭਾਰੀ ਇਕੱਠ ਪਿੰਡ ਬੈੜਵਾਲ ਕੀਤਾ ਜੀ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਲੀਡ 'ਚ ਸਰਦਾਰ ਲੋਪੋਕੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਾਰ ਜਿਤਾਵਾਂਗੇ। 4 ਫਰਵਰੀ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਵਿਭਾਗ ਵੱਲੋਂ ਮਿਲੀ ਸੂਚਨਾ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਨਵੇਂ ਕੋਵਿਡ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਰਹੀ 69 ਅਤੇ ਐਕਟਿਵ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਰਹੀ 973। ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ, ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ। ਪੰਜ ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਮਨਾਇਆ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਬਸੰਤ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ, ਜਿਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਪਤੰਗਬਾਜ਼ੀ ਦੇ ਸ਼ੌਕੀਨ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਗੁੱਡੀਆਂ ਅਤੇ ਪਤੰਗਾਂ ਦੀ ਖਰੀਦਦਾਰੀ। ਇਹ ਤੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਖਬਰਾਂ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। फनलैंड अपने बच्चों को नेचर का अनुभव और राइड्स का फन दीजिए। आइए कंपनी बाग में सबके मनपसंद फनलैंड में और मजे लीजिए बेशुमार राइड्स, बोटिंग, रेस्टोरेंट, हॉर्स राइडिंग, आर्टिफिशियल जू, डांस और बहुत सारी एक्साइटिंग एक्टिविटीज का। एंट्री सिर्फ 5 रुपए से शुरू। Land in your city, unlimited fun. तुझे देखा हुआ पागल पागल तुम्हारी बॉडी जैसे पारल पारल पास आ जाने जा पन मेरी यामा लम्बे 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 है द थ्रॉटल लेट मी मेक यू मूव लेट मी मेक यू मूव कम बैड बॉय बेबी वन मोर थोड़ा क्रैक जान लेवा रे से मेरा स्वैग लेट मी मेक यू मूव लेट मी मेक यू मूव ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। 5 ਫਰਵਰੀ ਦਿਨ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਨੂੰ ਬਸੰਤ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਪਤੰਗਬਾਜ਼ੀ ਦੇ ਸ਼ੌਂਕ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਪਤੰਗਬਾਜ਼ਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਪਤੰਗਾਂ ਗੁੱਡੀਆਂ ਦੀ ਖਰੀਦਦਾਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਜਦ ਸਾਡੀ ਫਾਸਟ ਨਿਊਜ਼ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਪਤੰਗਾਂ ਗੁੱਡੀਆਂ ਦੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਚਾਈਨਾ ਡੋਰ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਾਜ ਉੱਪਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਮਾਰ ਪਈ ਹੈ ਅਤੇ ਲੋਕ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਵਰਤੀ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਧਾਗੇ ਦੀ ਡੋਰ ਦੀ ਖਰੀਦਦਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਅਤੇ ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਵੱਧ ਰਹੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੇ ਕਾਰਨ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਗੁੱਡੀਆਂ ਪਤੰਗਾਂ ਦੀ ਖਰੀਦਦਾਰੀ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਵਾਰ ਲੋਹੜੀ ਦੇ ਤਿਉਹਾਰ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮਾਨ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਂਗ ਨਹੀਂ ਵਿਕਿਆ, ਜਿਸ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਚਾਈਨਾ ਦੀ ਆਤਮਘਾਤੀ ਡੋਰ ਉੱਪਰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਨ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਤਾਂ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮਕਾਰ ਸਹੀ ਅਤੇ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਸਕਣ। ਪਤੰਗਬਾਜ਼ੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਪਤੰਗਬਾਜ਼ੀ ਦਾ ਬਸੰਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਾਹੌਲ ਰਿਹਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਜੀ ਹੁਣ ਪਹਿਲਾਂ। ਕਾਰਨ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੌਸਮ ਦੇ ਮਾਰ ਹੈਗੀ ਆ, ਇੱਕ ਡੇ ਬਾਏ ਡੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬਸੰਤ ਦਾ ਕੰਮ ਖਤਮ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਲੋਹੜੀ ਤਾਂ ਭਾਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਕਿ ਕੀ ਰਿਹਾ, ਮੌਸਮ ਦੇ ਕਰਕੇ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਹੀ ਰਿਹਾ ਸਾਰਾ, ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਈ ਫੇਸ ਸਿਸਟਮ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ। ਇੰਨੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੀ ਮਾਰ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੈਗਾ। 2-3 ਸਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੌਸਮ ਵੀ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ, 2-3 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਮੌਸਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੀ ਮਾਰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਉਹ ਤਾਂ ਹੈਗੀ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਰੇਟ ਵਧੇ ਆ, ਉਹਦੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਹੀ ਆ। ਗੱਟੂ ਦੇ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਹੀ ਹੈ, ਧਾਗੇ ਡੋਰ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜ਼ੀਰੋ ਹੋਈ ਪਈ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਲੈ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਜਿਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਨੂੰ ਗੱਠੂ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ, ਦੂਸਰੀ ਡੋਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬਾਕੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਸੀਜ਼ਨ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਵਿਕਦੀ ਥੋੜ੍ਹਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡੇ ਬਾਏ ਡੇ ਕੰਮ ਤਾਂ ਥੱਲੇ ਹੀ ਆ ਰਿਹਾ ਵਾ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕੰਮ ਕੋਈ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ।
बाकी हूँ साढ़े पुराने काम ने करने करते पे हैं बस वो कोई मिनीमम रहा काम कोई ना वधिया नहीं कोई एडा रहा है बस गुजारे लै काम बनया कोई वधिया काम नहीं रहा रोटी का जो कही असी साल दी उच्च बना लीए तो वह नहीं है कुछ भी पंजाब दे विच जिहड़ा कई शहरों बसंत लगती है कई च नहीं लगती खास करके चार पाँच शहरों बठिंडा फिरोजपुर हो गया मानसा हो गया फरीदकोट हो गया उत्थे बसंत लगती है या टांडा मकेरियां दसूए वाले पासे लगती है होर साढ़े अमृतसर जलंधर लगती है लुधियाने नहीं लगती लुधियाने सिर्फ लोहड़ी लगती है सरकारां किसी खाते च नहीं जांदियां इस गल नूं नहीं समझदियां कि असी जिहड़ा गट्टू हैगा जे असी बंद किया तो इन्हें प्रोपर मैनुफैक्चरिंग बंद करिए इन्होंने बंद तो कर नहीं सके 13 जनवरी लोहड़ी का त्यौहार हर साल की तरह 13 जनवरी ही मनाया जाता है और पतंगबाजी के शौकीन रखने वाले लोगों वालों पतंगबाजी की जाती है तो लोहड़ी तो बाद जिहड़ा एक त्यौहार आता बसंत का जिसनों कि पतंगबाजी के शौकीन रखने वाले लोग पतंगा खरीदते हैं तो पतंगबाजी करते हैं तो अमृतसर का बहुत ही छियाटे का इलाका मशहूर है जिथे कि जी पतंगबाजी है शर्त लगा के भी की जाती है तो उसके संबंध में साड़ी टीम पहुंची है बाज़ारों के जिथे कि पतंगबाजी के दुकानदारों वालों पतंगा वेचिया जा रही ने ग्राहकों वालों खरीदिया जा रही ने पर उन्होंने एको गल आखनी है कि घाट हैगी है सिर्फ चाइना की जी आत्मघाती डोर चली है गट्टू के रूप करके उन्होंने धागे वाली डोर नहीं विकरी जिद करके उन्होंने कामाकारा तो बहुत व्डा असर पाया तो उन्होंने एको मंग है सरकार को चाहिए चाइना की जेडे गट्टू के रूप विकन वाली डोर इस बंद किया जाए ता जो इंसानी जिंदगियों का भी बचा हो इन्हे कामकार भी वधिया तरीके चलन और जोड़े पतंगबाजी का शौकीन रखते हैं लोग वो पुरातन समय के जो धागे डोर वरतते थे उस धागे डोर का फिर प्रचलन हो गए कैमरामैन रमन कुमार के नाल सुशील शर्मा फास्ट न्यूज अमृतसर सतगुरु श्री बाबा लाल दयाल जी महाराज जी का जयंती महोत्सव गद्दी मंदिर श्री बाबा लाल दयाल चौंक करमडोड़ी विखे महंत श्री 108 अनंतदास महाराज जी की अगवाई हेठ बड़ी धूमधाम और श्रद्धा न मनाया गया इस मौके उप मुख्यमंत्री ओम प्रकाश सोनी माता आरती देवा जी माता सुधा जी श्री अश्नील जी महाराज जी संत ध्यान चंद जी सुमित शास्त्री विक्की दत्ता राम चावला साबका आईजी कुंवर विजय प्रताप सिंह अमर ज्योति अशोक चौधरी अरुण खन्ना संजीव खन्ना गिन्नी पाटिया पवन अरोड़ा समेत वड्डी गिनती विच संगतां ने हाजरी भरी तरन तारण हलका 021 के आर ओ रजनीश अरोड़ा वालों फास्टवे टीम नाल गलबात करदे दस्या गया कि 20 फरवरी नूं होण वालियां विधानसभा चोणां नूं मद्देनज़र रखदियां होया टोटल 17 उम्मीदवारां ने अपने नामजदगी कागज़ दाखिल किए सन जिन्हां विचों 12 मंजूर किए गए हन अते हलके विच सारे बूथां ते तैयारियां चल रही हन अते कोरोना नूं मुख रखदियां होया सही तरीके नाल चोणां नूं नेपड़े चाड़िया जाएगा इलैक्शन दा बड़ा ही शुभ दिहाड़ा बहुत साढ़े नेड़े आने वाला है तुम जिवें सारे ही जानते हो 20 फरवरी को पंजाब दे विच चोणां होण जा रही हैं ये तुसीं पिछे मेरे मैस्कट देख रहे हो पंजाब का शेरा जिहड़ा कि मेरे बैक ते है इस तों अलावा मेरे ऑफिस के बाहर असीं एक दो होर जगह दे विच असैम्बली कॉन्स्टिट्यूएंसी विच यह सारा लगाया हुआ है ये एक मैसेज है पंजाब इलैक्शन कमीशन ऑफ इंडिया वालों ईसीआई वालों सीओ सर वालों ऑनरेबल डीओ सर सीओ सर वालों सारिआं वालों एक पंजाब के लोगों तरन तारण के लोगों 021 असैम्बली कंस्टिट्यूएंसी के लोगों भी आओ रल मिल के वोट पाइए पंजाब का यह वोटों का त्यौहार मनाइए जे आप गल करिए नोमीनेशन की तो कुल इस विधानसभा हलका 021 तरन तारण 17 नोमीनेशन फार्म प्राप्त हुए थे जिदे विच्चों एक नोमीनेशन फार्म 25 साल की घट उम्र होने करके जिस भी उम्मीदवार की उम्र 25 साल तो घट सी उदा रद्द किया जा चुका है 021 दे आर ओ रजनीश अरोड़ा जी ने दसिया है कि हुण तक 17 उम्मीदवार ने अपने नामजी पत्र दाखिल किए गए हैं जिन्हां विचों 5 दे रद्द हैं और इस वेले 12 मौजूद हैं और कल तक
जे कोई वापसी होंगी है तो उस बारे दोबारा दसाया जाएगा। कैमरामैन विक्रम सहल के नाल गुरिंदर डिंगू, रिपोर्ट फाइव न्यूज तरन तारण। ऑल इंडिया महिला कांग्रेस कमेटी की राष्ट्रीय कोआर्डीनेटर सुरभि वर्मा वालों विधानसभा चोणों लैके महिलावां नाल एक अहम मीटिंग की गई और विधानसभा दी 20 फरवरी नूं होण वालियां चोणों दौरान लोगों नूं कांग्रेस पार्टी की नीतियां बारे जागरूक किया गया और कांग्रेस पार्टी के हक में वोट पाउण की गल आखी गई। इस मौके सुलेखा मेहरा, सिमी त्रिखा, रीना जुनेजा, सना वर्मा, सरोज ममता भी मौजूद सन। जी कांग्रेस पार्टी है वह बहुत पुरानी पार्टी है, साड़ी रीढ़ की हड्डी की तरह है, जिसने कि हिंदुस्तान के जिन्या भी बदलाव लिया ने वो सिर्फ कांग्रेस पार्टी ने लिया है। मैं यही कहांगी कि नवी पार्टियां वोट ना देन। ASI दलजीत सिंह वालों जिला तरन तारण के अधीन आते पिंड वाह तारा सिंह विखे पहुँच के एक गरीब परिवार की साड़ ली, उस परिवार विच विधवा मनप्रीत कौर उसके 3 बच्चों गर्म कपड़े घर का राशन नकदी की सेवा की गई। इस मौके उन्होंने सभा सुसायटिया के वक् वक् जथेबंदियों अपील की कि वह इस गरीब परिवार की मदद करने अगे आन ता जो इस गरीब के बच्चे पढ़ सकन घर का गुजारा सही तरीके नाल हो सके। ये किसी ने घर किसी ने रहम के तौर पर ज किसी ने इन्हों के तस खा के इन्होंने अपने घर में जगह दी हुई है तो घरवाले की डैथ होने करके बच्चों की परवरिश नहीं चंगी तरह हो रही तो उन्होंने पढ़ाई भी रह गई है। सो उन्होंने दानी सजना अगर बेनती है कि एक इस भैन का जरा घर बना के दिता जाए या एक इनू कमरा लैके दिता जाए जे अपने बच्चों की पाल पोषण कर सके तो उन्होंने पढ़ा सके। मंदिर लाल भवन मॉडल टाउन विखे माता जी के जन्म दिवस के संबंध में भैन सुदेश ने संकीर्तन किया, कई लोग मौजूद सन। सरदार करमबीर सिंह 31 जनवरी नूं सवेरे घरों किते चले गए सन अते हुण तक वापस नहीं आए। उन्हां दे परिवार दे मैंबरां ने अपील कीती है कि सरदार करमबीर सिंह छेती तो छेती घर वापस आ जाण, उह सारे उन्हां दे नाल हन। सरदार करमबीर सिंह बारे किसे नूं कोई खबर मिले तां सूचित करो। होम नंबर 71 सुखमनी एनक्लेव साउथ सिटी लुधियाना 9779200050 या 9876500250। आखिर विच मुख खबरां एक बार फिर तो। उप मुख्यमंत्री अते विधानसभा हलका अमृतसर केंद्रीय तो कांग्रेस उम्मीदवार ओम प्रकाश सोनी ने की चोन मीटिंग। विधानसभा हलका अमृतसर दखनी विखे कई लोग साबका मंत्री अते विधायक बिक्रम सिंह मजीठिया की मौजूदगी विच श्रोमणी अकाली दल बादल विच होए शामिल। जिला प्रशासन वालों कढ़िया गया फ्लैग मार्च। इस अनाज दीआं खबरां असीं अगले बुलेटिन विच फेर मिलांगे। हुण मैनूं दिओ इजाजत, धन्नवाद।